हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो चलो आज हम बनाते हैं हलवा। जी हाँ, ये खांसी जुकाम में बहुत ज़्यादा फायदा देने वाला हलवा है। बुजुर्ग लोगों से तो आपने बहुत बार सुना ही होगा कि खांसी जुकाम हो गई, बनाओ खाओ बेसन का हलवा, गरम गरम ठीक हो जाएगा। तो आज हम ये बेसन का हलवा बनाएंगे और इसमें डालेंगे कुछ खास चीज़ जो हमारे गले के लिए बहुत फायदेमंद है और हमें तुरंत आराम मिले। बस इसको खाने के बाद पानी नहीं पीना, और अगर पानी पिए तो 1 घंटा बाद गर्म पानी पिए ताकि हमें पूरा फायदा मिले। तो इसको बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ये खजूर भिगो दिए हैं पानी में। ये मैंने 5 से 6 घंटे भिगो दिए थे। 3 खजूर और ये एक अदरक लिया है। इसको मैं क्रैश कर लेती हूँ। ये भीगने के बाद बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं, आराम से क्रैश हो जाएंगे। इस तरह से अदरक और इन दोनों को मैंने बारीक क्रैश कर लिए हैं। और अभी लेते हैं कढ़ाई में घी। इधर मैंने 3 चम्मच घी लिया है कढ़ाई में, और ये 4 चम्मच बेसन डाला है। मैंने 2 कटोरी हलवा बनाना है। बेसन को धीरे धीरे पकाएं, ये बड़े आसानी से सिक जाता है। बस गैस की फ्लेम को ज़्यादा तेज़ नहीं रखें। ये देखो मेरा बेसन थोड़ा सिक गया है। अब मैं इसमें थोड़ा हल्दी डाल लेती हूँ। ये हमारे गले के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। हल्दी एक दवाई का काम करती है खांसी जुकाम गले के लिए। तो ये थोड़ी पक गई है। अब इसमें डाल लेती हूँ ये अदरक और खजूर। अब हमारा बेसन पकेगा तो साथ साथ ये अदरक भी पक जाएगी, इसका तीखापन कम हो जाएगा। तो हलवे में ज़्यादा तीखापन नहीं आएगा इसका, तो इसलिए इसको पकते हुए बेसन के साथ ही डाल लें। देखो देखते ही देखते मेरा बेसन कितनी अच्छी से पक गया है, घी छोड़ दिया। देखो ये हमारा बेसन पक गया है। अब इसमें धीरे धीरे हम पानी डालेंगे। ये पानी भी मैंने गरम कर रखा है। और इसमें मैं चीनी नहीं डालूंगी, चीनी की जगह गुड़ डालना है ताकि हमारे शरीर में अच्छी से गर्माहट मिले। और गुड़ तो वैसे खांसी जुकाम के लिए बहुत फायदेमंद रहता है। और अब ठंडी का टाइम है, ठंडी से ही तो हमें खांसी जुकाम होती है। तो ये गुड़ डाल के तैयार करना है। हम इसका कलर नहीं देखना, इसका टेस्ट नहीं, इस हलवे के सिर्फ गुण देखने हैं। ये बहुत गुणी हलवा है गले और खांसी जुकाम बुखार के लिए। देखो हमारा हलवा बनके तैयार हो गया। और अभी बनाएंगे हम गोली। ये मैंने 3 लौंग लिया है, तवे पे थोड़ा फुला के इसको और पाउडर बना लेना। और इधर मैंने ये गुड़ लिया है, इसको इस तरह क्रश कर लेंगे ताकि गोलियां जल्दी से बन जाएं आसानी से। तो ये देखो मैंने गुड़ क्रश कर लिया। अब मैं इसमें डाल लेती हूँ 1 छोटा चम्मच हल्दी। ये हमारे गले के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। और ये लौंग का पाउडर, और इसको अच्छी से मिक्स करके हमें गोलियां बनाना है। ये गोली हमें सोते टाइम शाम को 1 खा के सोना है। जिसको ज़्यादा खांसी आती है वो 1 गोली खा के सोए, पानी नहीं पीना। और देखना रात भर बिल्कुल खांसी नहीं आएगी। 5-6 दिन आप खाओगे, आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। मैं तो अपने बच्चों को यही गोलियां खिलाती हूँ। बड़े बच्चे हो गए तब भी देखो मैं यही गोलियां देती हूँ। अभी भी बच्चों को ऐसी आदत लगी है, मम्मी गुड़ वाली गोली बना दो।
तो देखिए, तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं? अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपकी मेरी वीडियो कैसी लगती हैं। चलो बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। चलते चलते एक लाइक तो बनता है।